जी दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि हाई राइज़ बिल्डिंग में शेयर वाल क्यों दी जाती है? दोस्तों, ये है हमारी शेयर वाल। जब ज़लज़ला या तेज़ हवा आती है तो बिल्डिंग पर साइड से ज़ोर पड़ता है। आम कॉलम इस ज़ोर को अकेले बर्दाश्त नहीं कर पाते। यहाँ शेयर वाल काम आती है। ये एक मज़बूत आरसीसी दीवार होती है जो बिल्डिंग को हिलने-जुलने और गिरने से बचाती है। ख़ास तौर पर हाई राइज़ बिल्डिंग, लिफ्ट और सीढ़ी के पास शेयर वाल यहाँ ज़रूरी होती है। याद रखें, कॉलम बिल्डिंग को खड़ा रखते हैं और शेयर वाल बिल्डिंग को मजबूत रखती है।